कभी आपने शेर की दहाड़ सुनी है? रियल में तो नहीं सुनी, लेकिन ज्यादातर टेलीविजन वगैरह में सुनी है। उसको कोई भाषा नहीं आती, पर आपको पता है शेर क्या कहता है? ओम। क्या बात है, बहुत सही ऑब्जर्वेशन। शेर की जो ध्वनि निकल रही है उससे भयंकर शब्द उत्पन्न होते हैं। तो इतने भयंकर होते हैं कि हम आप शायद डर के भाग जाएं, दूर से भी उसकी आवाज सुन लेते हैं। ये प्रभाव है शब्द का, वाणी का, ध्वनि का, मंत्रों का। ओम।